أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد قال الإمام البخاري رحمه الله باب من لم يشكر للناس الأدب المفرد میں آج جو عنوان ہمارے سامنے ہیں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس کا عنوان مقرر کیا ہے باب اس آدمی کا بیان جو لوگوں کا شکر گزار نہ ہو ابھی پچھلے باب میں ہم نے یہ مسئلہ پڑھا پچھلے درس میں ہم نے یہ سنا کہ جب آپ کے ساتھ کوئی اچھا سلوک کرے کوئی احسان کرے مدد کرے آپ کے کام آئے کوئی اچھی چیز آپ کو بتائے آپ کو جو ہے اس کا بدلہ دینا چاہیے بدلہ نہیں دے سکتے دعا کرنا چاہیے دعا بھی نہیں کر سکتے یا دعا کر سکتے ہیں تو ساتھ میں یہ بھی ہونا چاہیے کہ پیٹھ پیچھے اس کی تعریف کریں اس کی خوبیاں لوگوں کے سامنے بیان کریں اور آخری درجہ یہ ہے کہ آپ جو ہے دعا اگر کرنا چاہیں تو جزاک اللہ خیرا یہ الفاظ کم سے کم آپ اس کے حق میں کہیں اسی سے جڑی ہوئی یہ بات اسی سے جڑا ہوا یہ مسئلہ بتایا جا رہا ہے کہ اس آدمی کا بیان جو لوگوں کا شکر ادا نہ کرے اب ظاہر بات ہے شکر آدمی اس پر کرے گا جب سامنے والا آپ کے ساتھ کوئی بہتر معاملہ کرے کوئی بہتر سلوک کرے تو آپ کو اس کا شکر ادا کرنا چاہیے اس سلسلے میں اس باب میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے دو حدیثیں نقل کی ہیں میں پہلی حدیث پڑھ کر اس کا ترجمہ کر لیتا ہوں پھر اس کے بعد دوسری حدیث کی طرف آتے ہیں پہلی حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے صحیح سند کے ساتھ آئی ہے فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یشکر اللہ من لا یشکر الناس وہ آدمی اللہ کا شکر ادا کرنے والا نہیں ہوتا جو لوگوں کا شکر نہیں ادا کرتا اس حدیث میں یہاں جو الفاظ آئے ہیں اس میں اور یہی حدیث دیگر کتب حدیث میں الفاظ کے تھوڑے سے فرق کے ساتھ آیا ہے اس میں یہ الفاظ ہیں کہ جس نے بندوں کا شکر ادا نہیں کیا اس نے اللہ کا شکر ادا نہیں کیا یہاں یہ ہے کہ جو اللہ بندوں کا شکر ادا نہیں کرتا وہ اللہ کا بھی نہیں کرتا تو یہاں دو معاملے ایک بندے کا شکر ہے ایک اللہ کا جو اس میں فیل ہوگا اس میں بھی فیل ہوگا جو اس میں ناکام ہوگا اس میں بھی ناکام ہوگا یہ کہا گیا لیکن جو دوسرے الفاظ ہیں اس میں یہ ہے کہ جس نے بندے کا نہیں ادا کیا تو وہ بندے کا بھی بندے کے رب کا بھی شکر ادا نہیں کیا فرق ہے الفاظ کا فرق ہے اور الفاظ کے اس حلقے سے فرق کی وجہ سے معنی بھی بدل جاتا ہے دونوں کا معنی کیا ہے میں آپ کو بتاتا ہوں یہاں جو الفاظ آئے ہیں وہ یہ کہ بندوں کے احسانات جو ہے بہت چھوٹے چھوٹے ہیں بندہ بندے پہ کیا احسان کر سکتا ہے اللہ کے جو احسانات ایک بندے پر ہیں وہ بے شمار ہیں اور بندہ جو ہے جو ایک دوسرے پہ احسان کرتا ہے وہ بہت چھوٹے چھوٹے احسانات ہیں جو بندہ ان چھوٹے چھوٹے احسانات کو ہی نہ پہچانے تو وہ بدرج اولا رفتہ رفتہ اس مقام تر پہنچتا ہے جہاں وہ بڑے بڑے احسانات کو بھی نہیں پہچانے گا ناشکری کا معاملہ ایسا ہی ہوتا ہے کسی بھی چیز کی ناقدری چھوٹی ناقدری سے آغاز ہوتا ہے اور انتہا اس پر ہوتی ہے کہ آدمی جا کر بڑے درجے کی ناقدری کا شکار ہوتا ہے جب بندہ چھوٹی نعمتوں کو نہ پہچانے تو پھر چھوٹی نعمتوں کی پہچان ختم ہوتے ہوتے بڑی نعمتوں کی پہچان سے بھی محروم ہو جاتا ہے جب بندہ چھوٹے گناہ کو گناہ نہ سمجھے تو چھوٹے گناہوں کو گناہ نہ سمجھنے کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ جاتے جاتے بڑے گناہوں کو بھی گناہ نہیں سمجھتا چھوٹی نیکیوں کو اگر بندہ اہمیت نہ دے تو پھر چھوٹی نیکیوں کو اہمیت نہ دیتے نیتے دیتے وہ مقام آتا ہے کہ بڑی نیکیوں کو بھی اہمیت نہیں دیتا تو یہاں یہ کہا گیا ہے کہ جو بندوں کا شکر ادا نہیں کرتا وہ بالآخر اللہ تعالیٰ کے بھی ناشکرہ ہی بنتا ہے اس لیے کہ احسان شناسی شکر گزاری کے لیے بہت ضروری ہے اور جب بندہ شکر گزار نہیں ہوتا تو وہ احسان شناسی بھول جاتا ہے پہچاننا بھول جاتا ہے کہ کس نے میرے ساتھ کیا کیا اور ایک بندہ بندے کے احسان کو جب نہیں پہچانتا تو ایک وقت وہ بھی آتا ہے کہ وہ رب کے احسان کو بھی
नहीं पहचानता। और यही आप देखें जितने बड़े सरकश हुए कायनात के अंदर सबका यही मसला है। फिरौन का मसला यही है, कारून का मसला यही है। फिरौन कहता था अना रब्बुकुमुल आला, मैं तुम्हारा सबसे बड़ा रब हूं। कारून कहता था जो भी खजाना मिला इन्नमा उतीतुहु अला इल्मिन इंदी, मेरे इल्म मेरी सलाहियत की बुनियाद पर मुझे मिला है। सारे के सारे जितने दुनिया के बड़े सरकश हुए हैं वो खुदा को भूलते हैं, रब को भूलते हैं, माबूद को भूलते हैं, अल्लाह को भूल जाते हैं। वजह यह है कि वो बंदों की नाशुक्री से आगाज होता है तो फिर पहचान मिट जाती, एहसान शनासी का जज्बा खत्म हो जाता है। तो ये जो है इस हदीस का मतलब है कि बंदा जब बंदों की नाशुक्री शुरू करता है तो अंजामे कार एक दिन वो अल्लाह का भी नाशुकरा हो जाता है। ये इस जुमले का मतलब है। मैंने कहा यही हदीस हदीस की दूसरी किताबों में दूसरे अल्फाज के साथ आई है कि जो बंदे का शुक्र अदा नहीं करता वो दरअसल अल्लाह का शुक्र अदा नहीं करता। जो बंदे का शुक्र अदा नहीं करता वो अल्लाह का शुक्र अदा नहीं करता। क्या मतलब है इस जुमले का? अलिल ने कहा कि इस जुमले का मतलब यह है कि बंदा जो आपके साथ शुक्र करता है वो अल्लाह की तौफीक से है। वो बंदे का एहसान भी असल में अल्लाह का एहसान है। अल्लाह ने उसे जरिया बनाया, आपको मदद की जरूरत थी, कहीं से भी आ सकती थी, फलां के जरिए ही मदद होना वो अल्लाह ताला की तौफीक है। अब जब आपने उसको का शुक्र नहीं बजा लाया तो अगर आपने ये भी नहीं पहुंचा पहचाना कि इसे असल में अल्लाह ताला ने मददगार बनाया था तो आप उसके नाशुक्र होते हैं, तो उसकी नाशुक्री अल्लाह की नाशुक्री है। इसलिए कि कोई भी बंदा अल्लाह की मर्जी के बगैर, अल्लाह ताला की इजाजत के बगैर मेरा और आपका मददगार नहीं हो सकता। जो भी करता है अल्लाह की इजाजत से करता है। मैं चाहूं आपकी मदद करना, आप चाहे मेरी मदद करना, अल्लाह ना चाहे हम नहीं कर पाएंगे एक दूसरे की। हमारा कोई इरादा नहीं होगा, हम वैसे ही कहीं होंगे, अल्लाह चाहेगा तो मुझे आपका, आपको मेरा मददगार बना देगा अल्लाह ताला। वैसे अल्लाह ताला की मर्जी से होता है जो कुछ। तो जब अल्लाह की मर्जी से वो आपका मुआविन और मददगार हुआ और आपने उसकी नाशुक्री की तो असल में अल्लाह ताला की भी आपने नाशुक्री की। ये जो इस हदीस का मतलब बताया गया। बहरहाल इस बाब में जो मसला, जो अदब, जो सलीका प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई इस हदीस से हमें मिलता है, जो इमाम बुखारी बताना चाहते हैं, वो ये कि लोगों के शुक्रगुजार बना करें, लोगों के शुक्रगुजार बना करें। और आपको मैं एक चीज बताऊं कि जो बंदा लोगों का शुक्र अदा करता है ना, अल्लाह के फजल व करम से ये शुक्रगुजारी का जज्बा उसे मुतकब्बिर होने से बचा लेता है। तकब्बुर का तोड़ है ये, अपने आप को बहुत कुछ समझने का तोड़ है। हमारा समाज कैसा है, बड़ी खराबियां हमारे समाज में अखलाकी तरबियती लिहाज की बड़ी खराबियां। आदमी तो उस मुकाम पे पहुंचता है, मेरी मदद कोई करता है तो मैं समझता हूं मैं इस लायक हूं इसलिए मेरी मदद कर रहा है, यानी ये मेरी काबिलियत है कि फुला मेरी मदद के लिए आ रहा है। इस्लाम ये कहता है कि आपको आजीज होना चाहिए कि अल्लाह ताला ने मददगार बनाया तो वो मददगार हुआ है, वरना आप चाहते वो चाहता, दोनों चाहते तो भी नहीं होता ना। ये जो सोच है हमारी कि भाई कोई मदद किया तो क्या हुआ, मैं काबिल हूं इसीलिए तो मेरी मदद के लिए आया, वरना किसी और की मदद को जाता। मेरी मदद को अगर आया तो इसलिए कि कुछ है मेरे अंदर। ये जो है तकब्बुर की एक ऐसी जो है मतलब बीमारी है जो बहुत सारे लोगों को गैर शोरी तौर पे लगती है, उनको पता भी नहीं होता कि कैसे। इसीलिए आदमी को शुक्रगुजार होना चाहिए। जब आप शुक्रगुजार होते हैं आपकी तबीयत की जो फितरी आजिजी है वो बाकी रहती है, आप मुतकब्बिर नहीं होते, आप किसी के सामने अपने आप को बहुत ज्यादा जतलाते बतलाते नहीं, आपके अंदर वो फितरी सादगी वो फितरी आजिजी बाकी रहती है जो एक मोमिन के लिए बहुत बड़ा सरमाया है। तो इस हदीस में ये इस बाब में जो अदब हमको सिखाया गया है वो अदब ये है कि लोग अगर आपके साथ कोई भी अच्छाई करते हैं शुक्रिया अदा कीजिए, शुक्र अदा कीजिए, अल्लाह का भी शुक्र अदा कीजिए, वो बंदे का भी शुक्र अदा कीजिए। अल्लाह ने तौफीक दी, बंदे ने हाथ हिलाया तो हाथ हिलाने पर उसका शुक्रिया, तौफीक देने पे तेरा शुक्रिया है मेरे रब, अल्लाह ताला का शुक्र बजा लाया कीजिए। जब कोई आपके किसी भी हैसियत से काम आए, मदद करे, एहसान करे, किसी भी तरह की सहूलत पैदा करे, आसानी लाए, आप उसका शुक्र अदा कीजिए। इस बाब में दूसरी जो रिवायत है इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने दूसरी एक और रिवायत नकल की है, उस हद के अल्फाज में आपके सामने पढ़ लेता हूं। फरमाते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, قال الله تعالى للنفس, अल्लाह तबारक व तआला ने रूह से कहा, اخرجي, तो बाहर निकल आ। قالت لا اخرج الا كارها, मैं नापसंदीदगी के साथ ही निकलूंगी। सही सनद के साथ आई हुई हदीस है।
अब यहां मसला सबसे पहले यह है कि इसमें जो बात बताई गई है कि अल्लाह ताला ने रूह से कहा, इंसान के अंदर, हर इंसान के अंदर अल्लाह ने रूह रखी है, और कहा रूह से कहा कि बाहर निकल, तो रूह ने जवाब दिया कि मैं निकलूंगी लेकिन खुशी से नहीं, नापसंदीदगी के साथ ही, ला अखरुजु इल्ला कारिहा, मैं नापसंदीदगी के साथ ही निकलूंगी। ये रूह ने कहा, अल्लाह के नबी ने यह खबर दी। हमारा ईमान है, रूह को कभी हमने बात करते नहीं देखा, रूह हमारे अंदर होती हम बात करते हैं, रूह हमारे अंदर से चलेगी हम नहीं बात करते, लेकिन रूह को बात करते हुए हमने नहीं देखा, लेकिन यह हमारे ईमान का हिस्सा है कि नबी ने कहा तो सच है। जैसे अहादीस में कई चीजें आई, अल्लाह के नबी ने फरमाया कि जब रिश्तेदारी को अल्लाह ताला ने पैदा किया तो रिश्तेदारी ने अल्लाह ताला के अर्श को थाम लिया, अल्लाह ताला के अर्श को थाम लिया रिश्तेदारी ने। अब आप पूछे रिश्तेदारी कैसी थी, कहां थी, ये अल्लाह तबारक व तआला के गैबियात में से, जो अल्लाह हमें जो है बनाकर बोलने की ताकत दे सकता है वो रिश्तेदारी को भी दे सकता है, वो रूह को भी दे सकता है, वो तो अल्लाह ताला का नबी खबर दे रहा है, सब बरहक है। शक्ल क्या थी, कैफियत क्या थी, वो अल्लाह जाने, ये मानने के लिए वो डिटेल मानना जरूरी, जानना जरूरी नहीं। नबी ने कहा हम मानते हैं, अगर साबित हो कि नबी ने कहा, और सही सनद के साथ साबित है, अल्लाह के नबी ने कहा कि अल्लाह ताला ने रूह से कहा कि तू बाहर निकल आ, तो उसने क्या कहा, ला अखरुजु इल्ला कारिहा, मैं खुशी खुशी नहीं निकलूंगी, नाराजगी के साथ ही निकलूंगी। हदीस का मसला समझ में आया। सवाल यह है कि उनवान है बाब मन लम यशकुर लिन्नास, उस आदमी का बयान जो लोगों का शुक्र अदा ना करे, उस उनवान से इस हदीस का क्या ताल्लुक है। देखिए ये मुहद्दिसीन के पास एक चीज है, हमेशा एक उनवान जब मुतय्यन करते हैं तो उससे नीचे जो हदीसें आती हैं सारी हदीसें उस उनवान से जुड़ी रहती हैं। अब ये हदीस यहां लाए हैं, इसका शुक्र के बाब से क्या ताल्लुक है, तो इस सिलसिले में अहले इल्म ने दो बातें लिखी हैं। एक बात तो ये लिखी है कि असल में ये हदीस भी इससे पहले वाली जो हदीस, दोनों असल में एक ही हदीस है, और आप अगर देखें किताब कभी खोल कर तो पूरी सनद इमाम बुखारी से लेकर हजरत अबू हुरैरा तक दोनों हदीसों की हू बहू है, दोनों हदीसों की हू बहू सनद है, कोई नाम बदला नहीं है। तो कहा शायद बाज नुस्खों में ये हदीसें दोनों एक साथ मिलकर एक हदीस के तौर पर आई, और बाज नुस्खों में रावी ने लिखते हुए आधी हदीस एक बार लिखी और बाकी आधी हदीस एक मरतबा लिख दी, तो किताब में वैसे ही आ गया है, ऐसे बाज लोगों ने कहा, बाज अहले इल्म ने। लेकिन वही बाज अहले इल्म ने एक बड़ा अहम नुक्ता बताया, और वो समझने का, देखिए एक एक हदीस के लफ्ज के पीछे उलमा की, अहले इल्म की मेहनतें कितनी आपको अंदाजा होगा। अल्लाह ने उलमा को जो मुकाम दिया ना, वो ऐसे ही नहीं दिया। अब ये हदीस यहां है और शुक्र की कोई बात है, तो इसमें कोई शुक्र की बात हो सकती है कि इमाम बुखारी ने दो अलग करके क्यों रिवायत की, तो कहा उसकी वजह यह है कि अल्लाह तबारक व ताला के नफ्स पर जो एहसानात थे ना, इंसान की रूह पर जो अल्लाह के एहसानात थे, उन एहसानात का तकाजा था कि अल्लाह का जब हुक्म हो रहा है तो उसे भी खुशी खुशी निकलना चाहिए था, खुशी खुशी निकलना चाहिए था, अल्लाह ही खालिक है, अल्लाह ही मालिक है, उसका हुक्म है तो खुशी खुशी निकलना चाहिए था। लेकिन ये नफ्स ये कह रहा है, ये नफ्स ये कह रहा है कि मैं खुशी खुशी नहीं निकलूंगा, रूह कह रही है कि मैं खुशी खुशी नहीं निकलूंगी, मैं नापसंदीदगी के साथ ही निकलूंगी। यहां ये बताया जा रहा है कि बहुत सारे बंदे जो है, जैसे कुरान में कहा वह कलील मिन इबादी शकूर, मेरे बंदों में बहुत कम शुक्रगुजार होते हैं, ये उसका एक मजहर है, ये उसका एक मुजाहरा है। ये माना कुछ अहले इल्म ने बयान किया कि मुनासबत बाब से है, अभी भी ऐसा नहीं कि एक अलग बाब हदीस है, ये इसी उनवान से जुड़ी हदीस है, ताल्लुक ये है। रूह पर अल्लाह के जितने एहसानात हैं उसके बाद उसको भी अल्लाह के हुक्म पर खुशी खुशी निकलना चाहिए था, अगर वो खुशी खुशी निकलती तो ये शुक्रगुजारी का इजहार होता, लेकिन रूह नापसंदीदगी के साथ ही निकलने को कहती है तो ये नाशुक्री का एक मजहर है, अल्लाह ताला ने बताया है, ये बाज़ अहले इल्म ने कहा। लेकिन अगर आप इसमें गौर करके देखें, इसमें और एक माना भी निकल कर आता है, वो क्या है मालूम, फितरी तौर पर मौत को आदमी नापसंद करता है, फितरी तौर पर इंसान के अंदर मौत को लेकर नापसंदीदगी है। यह बताना मकसद है असल में कि फितरी तौर पर जो नापसंदीदगी मौत के लिए होती है यह नाशुक्री नहीं है, ये बिल्कुल उसके उल्टा है, जो माना अभी मैं बताया ना उसके बिल्कुल अपोजिट एक माना है। ये कहा कि एक चीज है कि आदमी जो है दिल से ईमान रखता है अल्लाह तबारक व तआला पर, लेकिन फिर भी इंसान के अंदर फितरी तौर पर कहीं ना कहीं कुछ चीजें रहती, मौत आदमी को शाक गुजरती है,
इसीलिए हर आदमी जो कोशिश करता है मौत से बचने की, जहां तक हो सके मौत से बचे, मौत से दूर रहे, इलाज भी करता है, मुआलजा भी करता है। एक तो अल्लाह का हुक्म है इसलिए करता है, लेकिन अल्लाह का हुक्म ना भी होता है तो बंदा करता है, इसलिए कि बहरहाल मौत आदमी को पसंद नहीं है। तो कहा यह भी बताना मकसद है कि अगर फितरी तौर पर जो मौत को नापसंद करने की बात है, बहुत सारे लोग एक बात यह कहते हैं कि मौत जो है असल में एक मोहब्बत करने वाले को मोहब्बत करने वाले से मिलाती है, अल्लाह ताला से बंदा मिलता है, तो बंदे को मोहब्बत करने वाले को अपने महबूब से मिलने के लिए जाते हुए कभी तकलीफ नहीं होनी चाहिए। यह सच है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इंतकाल कर रहे थे तो आपने यही कहा, अल्लाहुम्मा बिर्रफीकिल आला, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही कहा था। यह सच है कि मौत एक मोहब्बत करने वाले को अपने महबूब से मिलाती है, लेकिन आप जानते हैं बसा औकात ऐसा भी मसला होता है, एक महबूब से मिलने जाते हुए बास कुर्बानियों को देते हुए इंसान के दिल में रहती है कुछ खलिश। हाँ वो राजी है, वो महबूब से मिलने जा रहा है, वो राजी है, लेकिन बहरहाल कुछ चीजों की कुर्बानी देते हुए हल्की सी जो तकलीफ या यूं कहिए कुर्बानी देने का एहसास रहता है, ये मोहब्बत के महबूब की मोहब्बत में कमी का कोई मजहर नहीं। बिल्कुल यही मामला है, अगर कोई बंदा फितरी तौर पर मौत को नापसंद कर रहा है, अल्लाह के फैसले पर राजी, मौत है मैं राजी हूं, लेकिन जाते हुए उसकी आंखों से आंसू बह रहे हैं, होता है ना, बच्चे रोते हैं तो उसके सामने बाप भी रो लेता है, बिस्तर पे पड़ा हुआ मरीज जो मौत के करीब है रो लेता, कहा ये नाशुक्री नहीं है अल्लाह ताला की, ये अल्लाह ताला की नाशुक्री नहीं है। अगर उस वक्त पे रोना आता है वो राजी अल्लाह के फैसले पे, लेकिन रजामंदी कैसी कि जिस पे उसे तकलीफ हो रही है लेकिन फिर भी वो अल्लाह ताला के फैसलों पे राजी है, ये नाशुक्री नहीं है, ये बताना मकसद है। सुभान अल्लाह, अल-इल्म की मेहनतों का अंदाजा लगाएं कि एक हदीस के टुकड़े से क्या क्या नुकात, क्या क्या मसले समझाना चाहते हैं। और इसमें इमाम बुखारी रहमतुल्लाहि अलैह का एक बड़ा अहम मसला मैं आपको बताना चाहता हूं। अगर हम ये माने जैसा कि समझ में आ रहा है कि इमाम बुखारी ने दो हदीसें अलग अलग रिवायत की हैं, तो इमाम बुखारी का यह भी एक कमाल है कि बाब से मुतालिक दो अलग हदीसें, बाब से मुतालिक दो अलग हदीसें एक ही सनद के साथ उनके पास थी, तो बकिया सनदों को छोड़कर उन्हीं दो सनदों से रिवायत की कि पहली हदीस भी जिस सनद से रिवायत कर रहा हूं, दूसरी हदीस भी उसी सनद से रिवायत कर रहा हूं। यह फन जानने वाले उलमा के पास इसकी अहमियत है कि एक मुहद्दिस के पास एक हदीस कई सनदों से होती है, वो उनमें से बेहतर का इंतखाब करता है, और जिसका इंतखाब करता है उसमें कोई ना कोई नुकता रहता है। गालिबन यहां इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने यह पहलू देखा कि मुझे जो है यहां यह बताना है कि दो अलग अलग नहीं, हदीसें अलग हैं लेकिन सनदें एक हैं, एक जैसी सनद से दो अलग अलग रिवायतें मैंने रिवायत की, ये इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने इस बाब में बताया है। बाबू माउनतुर रजुली अखाह, अगला बाब है, अगला उनवान है बाब इस मसले के बयान में कि आदमी अपने भाई की मदद करे, मुसलमान मुसलमान की मदद करे। यहां मदद से मुराद जैसे हदीस के अंदर आया है किसी भी काम में आदमी का हाथ बटा देना, थोड़ी सी जिसको कहते हैं हेल्प कर देना, आप कहते हैं हल्की सी थोड़ी सी मदद कर देना, ये मदद खास तौर पे मुराद। अब जब छोटे मोटे कामों में मदद करना ही इस्लामी शरीयत का हुक्म है, वो मुसीबत में हो, परेशानी में हो, तकलीफ में हो, बहुत बड़ा पहाड़ सर पर, उस वक्त तो मदद बदर जौला बनती है। यहां जो हदीस में बातें आप देखेंगे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिसे कहते हैं छोटे मोटे काम कर देना आदमी के, मदद कर देना, वो बातें अल्लाह के नबी ने बताई। अब जब एक आदमी को छोटी मोटी जरूरतों में काम आने का हुक्म दिया गया है, तो जब बड़े काम होंगे, बड़ी मुसीबतें होंगी, बड़ी जरूरत होगी, मतलब बदर जाओला आदमी को अपने भाई का मुआविन और मददगार बनना चाहिए। इस बाब में इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने हजरत अबू ज़र गिफारी रजी अल्लाह तआला अन्हु से हदीस रिवायत की है, सही हदीस है, सही सनद के साथ रिवायत की है। नबी अलैहिस्सलाम से रिवायत करते हैं कि क़ील अय्युल अमाली खैर, कहते हैं हजरत अबू ज़र रदी अल्लाह तआला अन्हु के पूछा गया कि अल्लाह के नबी कौन सा अमल सबसे ज्यादा बेहतर है, अमाल बहुत हैं, नेकी के काम बहुत सारे हैं, कौन सा अमल सबसे ज्यादा बेहतर है। قال ایمان بالله وجهاد في سبيله, अल्लाह के नबी ने कहा अल्लाह पर ईमान लाना और उसकी राह में जिहाद करना, ये सबसे ज्यादा अफजल काम, अल्लाह पर ईमान लाना और उसकी राह में जिहाद करना, ये सबसे ज्यादा अफजल काम है। क़ीला फ़अय्युर रिक़ाब अफ़ज़ल, पूछा गया ऐ अल्लाह के नबी गुलाम या लौंडी को आजाद करने का इरादा हो तो कौन से गुलाम को आजाद करना या कौन सा गुलाम ज्यादा फजीलत वाला होगा,
कई गुलाम होंगे, उनमें से कैसे गुलाम को आजाद करें तो फजीलत ज्यादा होगी, सवाब ज्यादा मिलेगा। आपने फरमाया अगलाहा थमनन व अनफसहा इंद अहलीहा। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि वो गुलाम जो सबसे ज्यादा कीमती हो, साथ में अपने मालिक या अपने सरदारों के नजदीक बहुत ही ज्यादा उम्दा तसव्वुर किया जाता हो। कई बार ऐसा होता है कि चीज कीमती है लेकिन मालिक को पसंद नहीं है, और कई बार ऐसा होता है कि मालिक को पसंद है कीमत बहुत ज्यादा नहीं, लेकिन जिसमें दोनों सिफतें इकट्ठा हो जाए, वो कीमती भी है और मालिक का पसंदीदा भी है, तो ये जो है गुलाम ये सबसे ज्यादा फजीलत वाला। अहले इल्म ने लिखा कि ये सिर्फ गुलाम की बात नहीं, अल्लाह के नाम खर्च करने के सिलसिले में है कि सबसे अफजल सदका क्या होता है। कहा सबसे अफजल सदका वो होता है जो कीमती भी हो और आपके नजदीक पसंदीदा भी हो। हम भी सदका करते हैं, होता है हमारे समाज में, जो कपड़ा हमारे इस्तेमाल में नहीं सदका करते हैं, गलत नहीं है, जायज है, बिल्कुल कर सकते हैं आप। जो आपके पास इस्तेमाल नहीं है आप दीजिए जिसको जरूरत ना इस्तेमाल, लेकिन अफजल सदका क्या है, जिस पे आपका दिल अटका हो, जो बहुत ज्यादा कीमती हो और सामने कोई जरूरतमंद आ जाए तो वो भी उठाकर देने का आपके अंदर हौसला, ये असल में अफजल सदका। आप वो भी देखते हैं जो आपका पुराना है, इस्तेमाल शुदा, ठीक है, जायज है, ऐसा नहीं कि उसमें कोई सवाब नहीं मिलेगा, मिलेगा, लेकिन जैसी नीयत वैसी बरकत, जैसी हमारी नीयत वैसे अल्लाह के पास अज्र। हम जैसे मामला अपने हक में करते हैं अल्लाह ताला वैसा ही मामला हमारे साथ करता है। लेकिन कहा कि देते हुए सबसे कीमती और अपने नजदीक सबसे उम्दा जो समझा जाता है उसमें से दें। खाना सदका करें, घर में बासी खाना होता है वो देते हैं, दीजिए, लेकिन कोशिश ये कीजिए कि उसके साथ जरा ताजा खाना जो बना है अभी खुद खा रहे हैं वो जरा दे दिया कीजिए। ज्यादा मुश्किल नहीं है, ज्यादा मुश्किल नहीं, दो चार लुक में देना है, और हर बार अपना सबसे अच्छा लिबास देना हर बार देना जरूरी नहीं, कभी जिंदगी में एक आध बार दे दीजिए, दीजिए, लेकिन दीजिए ये सब नेकियां सबकत करने की, जो आपके नजदीक कीमती हो, जो आपके नजदीक सबसे ज्यादा अच्छा हो, नफीस समझा जाता हो, उम्दा समझा जाता हो, वो लिबास वो चीज उसका सदका करें, यह सबसे ज्यादा फजीलत वाला सदका है। قال أفريت إن لم أستطع بعض العمل। आदमी ने पूछा कि अल्लाह के नबी आपने कई अमल बताए फजीलत वाले, मान लीजिए कि मैं इनमें से कुछ अमाल नहीं कर पाऊं, अगर ये काम नहीं कर पाऊं तो अल्टरनेट क्या, इनके अलावा भी कुछ काम है जो मैं कर सकता हूं। قال فتعين صانعا او تصنع لاخرق। अल्लाह के नबी ने फरमाया अच्छा अगर ये नहीं कर सकते, अब ये दोनों मसले कौन से थे, ईमान अल्लाह के पर ईमान लाने के बाद जिहाद में निकलना, दूसरा ये कि अपना माल या अपने गुलामों को सदका करना, ये दोनों नहीं कर सकते, तो कम से कम ये है कि तुम एक काम करो, किसी आदमी की मदद कर दो और किसी जो है बद सलीका आदमी को काम करने का सलीका सिखा दो। दो किस्म के हैं, हमारा भाई दो में से एक होगा, या तो बहुत माहिर होगा वो काम कर रहा है लेकिन मैं फिर भी जाके हाथ बटा देता हूं ताकि काम आसान हो जाए उससे, वो कर सकता है, उसके अंदर ताकत है, महारत है, काबिलियत है, सब कुछ, लेकिन मैं हेल्प कर देता हूं, मदद कर देता हूं ताकि उसका काम आसान हो जाए। और दूसरा दर्जा यह है कि मेरे अपने भाई को, एक मुसलमान को काम आ नहीं रहा है, मुझे आता है, तो अब तकाजा यह है कि मैं जाके बता दूं उसे कि ये काम ऐसे नहीं, ऐसे किया जाता है। ये जो है वो बाब है, वो मसला है जो इमाम बुखारी ने बाब बांधा कि अदब ये भी है कि जब आप अपने भाई को काम करते हुए देखें तो आप हाथ पर हाथ धरे बैठे ना रहें। कई बार होता है हम दोनों बैठे हैं, वो काम कर रहा है, आप बैठे, कहिए आप पेशकश कीजिए, मैं भी थोड़ा सा मदद कर दूं आपकी, थोड़ा सा हाथ बटा दूं मैं आपको। हाँ वो कहे कि नहीं नहीं जरूरत नहीं, आप आराम से बैठिए तो बात अलग, लेकिन आपको आगे बढ़ना चाहिए अपने भाई की मदद के लिए। और अगर सामने वाला बहुत ज्यादा परेशान है, काम नहीं हो पा रहा है, जैसे हमारे यहां आम तौर पर तजर्बा है, रास्ते में गाड़ी खराब हो जाती है, कॉमन है एकदम, अब उसे जो है नहीं पता इस वक्त क्या करना चाहिए, गाड़ी खराब हो गई तो इस वक्त उस मौके पे उतर के मदद कर दी, उसको नहीं मालूम इस वक्त क्या किया जाता है, आप उसकी मदद कर दें, ये है मुसलमान का अपने भाई को मदद करना। قَالَ أَفَرَأَيْتَ إِنْ ضَعُفْتُ। अब सहाबी ने पूछा अल्लाह के नबी उसकी भी ताकत ना रहे, मैं मदद करने के काबिल ना रहूं, तो अल्लाह के नबी ने कहा تَدْعُ النَّاسَ مِنَ الشَّرِّ فَإِنَّهَا صَدَقَةٌ تَصَدَّقُوا بِهَا عَلَى نَفْسِكَ। बहुत बड़ी बात और बड़ी अजीम बात अल्लाह के नबी ने कहा, अगर कुछ नहीं कर सकते लोगों के लिए तो कम से कम इतना ख्याल रखो कि तुम्हारे शर से लोगों को बचा लो, अपने शर से लोगों को बचा लो। कैसे? कहा कि तुम जो है कोशिश करो कि तुम्हारी तरफ से कोई शर उठना नहीं चाहिए, तुम्हारी तरफ से सामने वाले को कोई तकलीफ नहीं पहुंचनी चाहिए, और यह बहुत मुश्किल है, यह बहुत मुश्किल है हकीकत में। वजह क्या है बोलिए,
हर आदमी जो है, हर आदमी कहते हैं दूसरों की गलतियों का जज होता है, अपनी गलतियों का वकील होता है। सामने वाले के लिए हम जज हैं, खुद के लिए लायर हैं, यानी हम कभी गलत हो नहीं सकते और सामने वाला कभी सही हो नहीं सकता। ये हमारा मिजाज है और इस मिजाज के साथ हम अपनी हर सही गलत को सही ही मानते हैं। ऐसे माहौल में ये कोशिश करना कि भाई मेरी तरफ से किसी को कोई तकलीफ ना पहुंचे, बहुत मुश्किल काम है। लेकिन अल्लाह के नबी ने कहा यह भी नेकी का बहुत ऊंचा दर्जा, यह भी नेकी का बहुत ऊंचा दर्जा है। और वह दर्जा यह है कि यह भी एक सदका है, लेकिन यह सदका कौन सा, तुम अपने आप पे करते हो यह सदका, इसलिए कि तुम्हारे शर से लोगों को तकलीफ पहुंची तो गुना तुम्हारे सर आने वाला है ना। अब तुमने अपने आप को, अपने शर को रोक लिया तो वो गुनाह दूसरों तक का जो तुम्हारे सर आने वाला था वो आने से रुक गया, गोया तुमने अपने आप पर सदका किया। फइन्नहा सदका तसद्दकु बिहा अला नफसिक। तो इस हदीस में ये मसला बताया गया कि मुसलमान को मुसलमान का मददगार होना चाहिए, अगर मददगार नहीं हुए तो कम अज कम दूसरे को परेशान नहीं करना चाहिए, अपने शर को आदमी रोके रखे, ये भी एक बहुत बड़ी मदद है। कई बार ऐसा होता है ना, हम लोग भी कहते हैं भाई काम अगर अच्छा नहीं कर सकते तो नहीं, कम अज कम खराब मत कर। हम कहते हैं ना अब साथियों से, दोस्तों में बेतकल्लुफी में कहते हैं भाई कुछ अच्छा नहीं कर सकता कम से कम खराब मत कर, मैं कर लूंगा। मेरा हाथ बटाने के नाम पे मेरा काम खराब करने से अच्छा है तो खामोश रह जा, मैं अपना काम देख लूंगा। यही बात इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने इस बाब में लाई हुई हदीस से हमारे सामने रखी है कि आदमी को कोशिश करनी चाहिए कि अपने भाई की मदद करें, और अगर मदद नहीं कर सकते तो कम से कम आदमी ये कोशिश करे कि काम बिगाड़े नहीं किसी का, किसी को खलल जो है पैदा ना करे। ये दो बाब आज हमने पढ़े हैं और इन दो बाब पर आज हम अपने दर्स को रोक लेते हैं। والله تعالى اعلم وسبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته।